लोगों ने भी सुना है कि उंगलियां तोड़ोगे तो अर्थराइटिस हो जाएगा, बट क्या ये सच है? एक्चुअली जो पॉपअप सुनते हो वो जॉइंट फ्लूइड के नाइट्रोजन बबल्स के बस्ट होने की आवाज़ होती है। हड्डी घिस रही है, ऐसा कुछ नहीं होता। रिसर्च क्लियर है, नकल क्रैकिंग और अर्थराइटिस का कोई रिलेशन नहीं है। हार्वर्ड हेल्थ और मायो क्लिनिक भी कहता है कोई प्रूफ नहीं है। तो टेंशन छोड़ो, अर्थराइटिस का रिस्क ज़ीरो है, लेकिन हाँ, तुम्हारी आदत ज़रूर सबको इरिटेट कर सकती है।